अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ मेहरबाज चैनल अपनी हॉबी के साथ। उम्मीद करता हूँ अब सब लोग खैरियत से होंगे। काफ़ी दिनों से मैं ट्राई कर रहा था वीडियो बनाने की बर्ड्स की, लेकिन कुछ मैनेज नहीं हो पा रहा था। तो आज मैं वीडियो शेयर करने जा रहा हूँ आपके साथ अपने बर्ड्स की। माशाल्लाह से बर्ड्स ने जो चिक्स थे निकाले हुए वो पाल लिए हैं अच्छी तरह से। टोटल 7 चिक्स हैं जो निकले हैं। टोटल दो पेयर थे जिनने ब्रीड किया था, तो उन पेयर के जो चिक्स थे वो माशाल्लाह से बाहर आ गए हैं मटकी से। तो अभी मैं इनको सेल आउट करूँगा। आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह से जो चिक्स हैं वो नज़र आ रहे हैं आपको। 4 येलो में रेड आई के और 2 वाइट में रेड आई के, और एक जो है वो एग्जीबिशन वाले मेल का चिक है, तो वो भी माशाल्लाह से सेल्फ हो गया है। बाकी भी तकरीबन सेल्फ हो गए हैं। तो मैं जल्दी जो है इनको अलग करूँगा और इनको सेल करूँगा। बाकी मैंने 2 पेयर इसमें और डाले हैं। 3 पेयर थे पहले। एक वो सामने जो बजरी वाला पेयर है, एक वो था। तो उसके जो अंडे हैं वो डेड इन शेल हो गए थे। 3 अंडे थे, 3 के 3 फर्टाइल थे, लेकिन बच्चे उनके अंदर मार गए थे, डेड इन शेल हो गए थे। पता नहीं क्या वजह हुई है। पर ये है कि एक वाइट का पेयर है, मेल फीमेल दोनों वाइट के हैं, वो डाला है, और एक येलो पेयर है, मेल फीमेल दोनों येलो हैं, रेड आई के हैं दोनों। तो उम्मीद करता हूँ जल्द ही ये भी या ब्रीडिंग पर आ जाएंगे। पेयर तो लगे हुए हैं, ये कंफर्म पेयर है। बाकी माशाल्लाह से जो चिक निकले हैं वो हेल्दी हैं। हाँ, बहुत प्यारे चिक निकले हैं। और वो सामने जो है लेफ्ट साइड पे वो चिक है इसका एग्जीबिशन का। हल्का हल्का इसमें ग्रीन कलर आ रहा है ऊपर वाली साइड, और नीचे वाली साइड से भी कुछ ग्रीन टाइप नज़र आ रहा है। 4 जो है रेड आई की चिक्स जो हैं वो येलो में हैं, और 2 जो हैं वो वाइट में हैं। तो माशाल्लाह से बहुत ही प्यारे चिक्स निकले हैं, आप लोग देख सकते हैं। अच्छा, ये जो बेबी नज़र आ रहा है आपको चिक, ये एग्जीबिशन का है जो इसके साथ अभी सामने आपको नज़र आ रहा था। ये सामने जो है लेफ्ट साइड पे प्यारा बच्चा है माशाल्लाह से। थोड़ा सा इसकी चोंच जो है वो निचली चोंच थोड़ी बाहर नज़र आ रही है, ऊपर वाली थोड़ी अंदर है, नीचे वाली बाहर है। और इसकी जो चीक है वो ब्लू कलर की है, और फीमेल इसकी जो एग्जीबिशन की थी साथ फीमेल वो येलो में, और उसकी चीक उसकी जो थी वो वाइट में थी। एक पेयर इधर है रह गया, ये कंफर्म पेयर नहीं है, तो इसलिए फ़िलहाल इधर रखा हुआ है। दूसरा ये पेयर है मेरे पास जो कॉकटेल का है, इनो का। तो ये पेयर भी अभी लगा हुआ नहीं है सही से, क्योंकि अभी मेल आया है, कुछ वीक हुए हैं। तो जल्दी इंशाल्लाह इसमें ब्रीडिंग बॉक्स लगा दूंगा, और देखते हैं क्या करते हैं ये। बाकी ये मैं आपको व्यू जो है वो दिखा रहा हूँ, जो फिंच का जो पोर्शन है उस साइड से बजिस की जो कॉलोनी है उसका व्यू दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये सामने ऊपर बैठे हुए सारे, और देख सकते हैं आप लोग, ये आपस में लड़ाइयाँ भी इनकी चलती रहती हैं। इसलिए मैंने जगह इनके बैठने के लिए ज़्यादा बनाई हुई है ताकि ये आराम से बैठ सकें। अभी इस टाइम इसके अंदर 5 पेयर पड़े हुए हैं, बाकी चिक्स भी हैं, तो चिक्स मैं जल्दी निकाल लूँगा ताकि इनकी लड़ाइयों के चांसेस जो है वो कम हों, क्योंकि जगह इनको अगर ज़्यादा मिलेगी तो आपस में लड़ेंगे कम।
और जो फिंच हैं मेरे पास उनका भी बता देता हूँ। 2 पेयर मेरे पास फिंच के थे इसमें, और एक फीमेल जो है वो चर्बी पे आ गई थी और कुछ मसले मसाइल हुए, उसको बीमार हो गई थी काफ़ी, तो वो एक्सपायर हो गई है। अभी एक फ़ीमेल है फिंच की। और अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।